ओहो नाम ले आई वेलकम बैक टू द न्यू व्लॉग। मैं उम्मीद करता हूँ मेरे सब भाईजान खैरियत से होंगे। तो आज का व्लॉग करते हैं स्टार्ट। अभी मेरे साथ हैं फिजान भाई, बहलोल भाई और आमर भाई। क्या हाल है तुम सबका? अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम जा रहे हैं, आज रोज़ा है, आज 5वां रोज़ा और हम चारों भाइयों का रोज़ा है। तो अभी हम जाएंगे हिरमनार, वहाँ पे जाके रोज़ा अफ्तार करेंगे। तो चलते हैं। और सब भाईजान ठीक है? पेट्रोल आपने डलवाना कितने का डलवा के दो? 50 का भाईजान है, खुले हैं, 20 रुपए। चलो चलते हैं भाईजान, चलते हैं यार। आने भाई चाहिए आमर भाई से, आमर भाईजान दे दें प्लीज़ इसे इंशाल्लाह। कल आमर भाईजान फिजान भाई को देंगे 5000 रुपया। तो अभी बहलोल भाईजान अंदर गए, आमर भाई और फिजान भाई और मैं बहलोल भाई का वेट कर रहे हैं। तो अफ्तारी में तकरीबन 1.5 घंटे रह गए ना आमर भाई? 1 घंटा 20-25 मिनट रह गए तकरीबन। क्या टाइम हुआ है भाईजान? टाइम 5 बज गए हैं। ठीक है, 1 घंटा 18 मिनट रह गए हैं। अच्छा भाई, तो ये भाईजान इसे गिफ्ट मिला है हमारे बंटी भाई ने इसे ना, ये मुझे जॉर्डन भाई ने गिफ्ट दिया है। ज़रा इधर दिखा दें फिजान भाई। ये देखिए, ये बाइट से है, ये भी बताएं दुबई से। दुबई से जॉर्डन भाई लेके आए। तो थैंक यू जॉर्डन भाई, बहुत शुक्रिया आपका। यहाँ से निकल चुके हैं और यहाँ और चलते हैं, पेट्रोल डलवाते हैं। ये फिजान भाई आए पैसे दें। ये रही एजेंसी। फोकस क्यों नहीं हो रहा? अब हो गया। किधर से जाना है? काफ़ी मरतबा का है, मैं पेट्रोल डलवा देता हूँ और ये कह रहे हैं नहीं हम डलवा लेते हैं। तो चलते हैं अमर भाई। अमर भाई क्या बताएं यार, कैमरा दूर रख। दसा किधर जा रहे हैं भाई? ये पता नहीं वो मनार जा कोई होंदे ते लेके चले अभी हम हौसन कॉलोनी के पास आ गए हैं। तो यहाँ पर था दलदल नाला पंजाबी में जिसे हम कहते हैं। यहाँ पर पटरी के ऊपर हम अपनी बाइक चढ़ाएंगे और यहाँ अमर भाई हीरो बने हुए हैं और स्नैन भाई जान भी फुल हीरो बने हुए हैं। तो ऐसे ही टायर को इसके ऊपर रखेंगे और इसे लेके आते हैं पीछे पीछे। तो अभी चलते हैं हम आगे और माशाल्लाह सूरज भी गुरूब होने वाला है। आजो आजो अमर भाई, मैं आगे चल के वीडियो बनाता हूँ। आप ओहो नाम ले आई। चलो यार उठा लो, क्या कर रहे हो? तो अभी हमारी बाइक फंस गई है, तो चलते हैं आगे। आमर यार सीधी रख के जा, अगले टेस्ट। फाइनली AK-47 नीचे आ गई है। हाँ जी, वो अमर भाई की AK-47 है और वो गया अमर भाई आगे टाइम। बाइक नहीं स्टार्ट हुई, बाइक स्टार्ट करने की कोशिश की पर अमर भाई इसमें नाकाम हो गए। तो अभी चलते हैं जी। अमर भाई जान कहाँ पे आ गए हम? अब भाई यार पता नहीं चलो यार चला तो चलो अजय भाई जान, अजय देवगन के करीब आ गए हैं। तो यहाँ से थोड़ा ही सफ़र रह गया है। अमर भाईजान वो उस किचन में गिर गए हैं, तो पाँव वॉश करने गए हैं। पता नहीं कहाँ पे गया है। वो सामने खड़ा हुआ है, पीछे ना बहलोल भाई, वो सामने गंडेरी वाले अंकल के पीछे है, पाँव धो रहा है। इसलिए हम हिरमनार के पास आ चुके हैं। यहाँ से तकरीबन 1 किलोमीटर है। बहलोल और अमर भाईजान पता करने गए हैं कि हिरमनार खुला है या नहीं। तो अभी रोज़ा अफ्तार में कितना टाइम रह गया फिजान भाई? भाई टाइम रह गए हैं 40 मिनट रह गए। 40 मिनट रह गए हैं। तो अभी व्लॉग भी नहीं हो रहा मुझसे। बताएं, खुला हुआ है, बस अब तारीख की सामान ले लें फिर चलते हैं। जी फिजान भाई चलें, रेडी हैं? जैसे बलोल भाई ने कह दिया वैसे। तो चलते हैं अभी हिरमनार के अंदर। भाईजान से हमने समोसे निकलवा लिए हैं गर्म गर्म और अभी हम यहाँ पर बैठे हैं तकरीबन 10-15 मिनट बाद। तो चलते हैं समोसे ले लिए हैं। बहुत शुक्रिया भाईजान, ओके अल्लाह हाफिज़। तो अभी चलते हैं यहाँ से। पीछे अंकल से दूध सोडा लेंगे। ये बहलोल भाई और दूध सोडा अंकल बनाने लगे हैं।
तकरीबन 5-7 मिनट लगने हैं, तो तारीख में भी 20-25 मिनट रह गए, तो चलते हैं। फाइनली अभी हम हिरमनार के अंदर एंटर हो चुके हैं। सामने भाईजान से टिकट लेंगे, बहलोल भाई गए हैं टिकटें लेने, तो अभी हम चलते हैं अंदर। भाई टिकट लैन गया बंदा, वो टिकट अभी हमने ले ली है वो तो चलते हैं। अभी 10 रुपये की थी, हमने 200 रुपये ने पूरा दिया है हमसे। ये आपने पत्ती क्यों पकड़ी है? पत्ती नहीं है, नमक इसके अंदर डाला है। तो चलते हैं अभी हिरमनार के सामने। हिरमनार के सामने बैठ कर रोज़ा अफ्तार करेंगे। तो काफ़ी देर बाद आया हूँ मैं। अभी हम हिरमनार के अंदर एंटर हो चुके हैं। तो हिरमनार के अंदर एंटर होके भी अंदर भी आ गए, हिरमनार के पास हैं। ओहो माय गॉड। तो अभी यहाँ पे इफ्तार करेंगे और यहाँ पे मच्छर देखें कितना ज़्यादा है। तो चलते हैं अभी अंदर। कोई अच्छा सा घर, कोई अच्छा सा व्यू ढूंढेंगे जहाँ से पीछे हिरमनार भी आए। तो चलते हैं अभी वहाँ पर बैठते हैं। करो फिर वीडियो बना लिए की डेकोरेट करना है। तो अभी हम यहाँ पर बैठे भाई ये हैं। सिंगल गन मार के माशाल्लाह व्यू देख रहे हैं और समोसे और इफ्तारी वगैरह की तैयारी, दस्तरखान लगाते हैं यहाँ पर अपना। अभी रास्ते में जाते हुए हम खाना खाएंगे जी, ऐसे ही है ना? कभी इफ्तारी हुई दुकान पे? जी भाई बिल्कुल। वीडियो ओरिजिनल तो बनाई, ओरिजिनल तो है ओनल फोकस मार वीडियो भेजी जरा मैंने शहर होना पे जो वीडियो चल रही है, फिल्म बननी तेरी। सामने इस जगह पे गीदर है, तो जिसकी वजह से हमें यहाँ से जाना पड़ेगा। रात काफ़ी हो गई है, आप देख सकते हैं। तो अभी यहाँ से रवाना होते हैं। प्यारी सी जगह को अलविदा कहते हैं क्योंकि अंधेरा काफ़ी ज़्यादा हो गया है। तो वो सामने जंगल है, तो अभी यहाँ से हम चलते हैं। तो अभी चलते हैं हम यहाँ से बाहर। मेरी मस्जिद यहाँ पर नमाज अदा करके फिर घर की तरफ चलते हैं। फिजान भाई रुकेंगे यहाँ पर ही क्योंकि फिजान भाई का घर है बत्ती चौक पे, और मैं और अमर भाई चलते हैं घर। चले अमर भाईजान, ओके भाईजान, अल्लाह हाफिज़। चलते हैं अभी घर। ये अमर भाई पेट्रोल खत्म हो गया, आगे तो हमने ट्रक को पकड़ लिया। मोटे आके ना बंदा ना बंदे के साथ। आगे थे घर, तो व्लॉग एंड करने वाला रह गया था। तो अभी हम इस व्लॉग को करते हैं यहीं पे ख़त्म। उम्मीद है आप लोगों को ये व्लॉग पसंद आएगा। अपने भाई को दी इजाज़त और ढेर सारी दुआओं में याद रखिए। मिलते हैं इंशाल्लाह अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।